महाराष्ट्रात अविवाहित तरुणांची संख्या मोठी असून लग्नासाठी मुलगी मिळणे कठीण होऊन बसले आहे यात संधीचा गैरफायदा उचलत तरुणांना लग्नाचे अमिष दाखवत लग्नाचा बनाव करून पैसे उकळले जातात व समाजात बदनामी होईल म्हणून तक्रारदार तक्रार, तक्रार करीत नाहीत धुळे शहरातील एका अविवाहित तरुणाला अशाच प्रकारे लग्नाचा बनाव करून त्याचे कडून तीन लाख रुपये उकळणार या टोळीला चाळीसगाव रोड पोलीस ठाणे धुळे पोलिसांनी आठ दिवस परजिल्ह्यात तसेच परराज्यात पाठलाग करून ही आंतरराज्याचे टोळीस गजाळ केले आहे अविवाहित फिर्यादी ज्ञानेश्वर रोहिदास चौधरी वय बत्तीस वर्षे रा प्लॉट नम पूर्णांक अकरा शतांश चाळीस गाव नुये त्याचे लग्नाकरिता मुलीचे शोधात असताना एजंट मोरे यांनी सुंदर अशा बनावट नवरी मुलीचा फोटो फिर्यादीचे मोबाईलवर पाठविला सदर मुलगी पसंत आल्याने दी एकवीस ऑगस्ट दोन हजार चोवीस रोजी फिर्यादी व त्याचे नातेवाईक मुलीला बघण्यासाठी पानसे मध्य प्रदेश येथे गेले तेथे त्यांना फोटोमधली बनावट नवरी मुलगी दाखविण्यात आली तेथे नवरीचे सर्व बनावट नातेवाईक देखील हजर होते त्यानंतर ऑगस्ट दोन हजार चोवीस रोजी मोरे गेला व सांगितले की सदर मुलीला दुसरे स्थळ आले असून तुम्हाला सदर मुलीशी लग्न करायचे असेल तर आता ताबडतोब तीन लाख रुपये द्या म्हणून फिर्यादी व त्याचे वडिलांनी लग्नासाठी तीन लाख रुपये गोळा करून दिले त्यानंतर झल तेवीस ऑगस्ट दोन हजार चोवीस रोजी फिर्यादी व त्याचे नातेवाईक असे लग्नासाठी पानसेमल मध्य प्रदेश येथे गेले तेथून बिजासनी माता मंदिर मध्य प्रदेश येथे हिंदू रिती रिवाजानुसार दोन्ही कुटुंबांच्या समोर त्यांचे लग्न लावण्यात आले लग्न करून व हाड बनावट नवरी मुलगी व नवरीची आई यांचे सह घरी परत येत असताना सोनगीर येथे हॉटेल स्वागत मध्ये जेवणासाठी थांबलेले यात संधीचा फायदा घेऊन बनावट नवरी व तिची आई हे बाथरूमला जाण्याचे जाण्याच्या कारण सांगून हॉटेलच्या बाहेर गेल्या व अज्ञात इसमाचे मोटार सायकलवर बसून पळून गेले त्या अनुषंगाने चाळीसगाव रोड पोलीस स्टेशन धुळे येथे गुरुनं दोनशे वीस दोन हजार चोवीस भारतीय न्यायसंहिता दोन हजार तेवीस कलम तीनशे अठरा चार तीनशे एकोणीस दोन एकसष्ट दोन तीन पाच प्रमाणे गुन्हा दाखल करण्यात आला होता एक, उसमें एक बत्तीस साल का व्यक्ति था तो उसने एक मैरिज एजेंट को, तो को कांटेक्ट किया, किया था तो वो मैरिज एजेंट उसकी मैरिज एजेंट को का नाम दिया था उसको कांटेक्ट किया था फिर ये जो मैरिज एजेंट है उसने एक लड़की दिखाने के लिए ये जो हमारा कंप्लेनेंट को मध्य प्रदेश पंसाले गाँव है तो वहाँ पे बुलाया गया था तो वहाँ पे उसने एक फेक सेटिंग करवाया थी उसने एक दोस्त तो लड़की भी दिखाई दी उसको माँ करके दिखाई दी उसका लड़की का भाई करके एक आदमी को ऐसे पूरा एक आ, एक सेटअप उसने करके एक मैरिज का इनिशियल जो दिखाने वाला है वो उसने कर दिया फिर उसके बाद उस लोगों ने वापस आ गया शादी फिक्स करवा दिया फिर उसके बाद वो जो एजेंट है उसने तीन लाख रुपए मांगनी किया और ये जो आदमी है उसने तीन लाख रुपए उसको पैसा भी वापस पैसे दे दिया फिर उसके बाद उसने शादी के लिए गया था शादी उसको मध्य प्रदेश में वहाँ पे एक तो मंदिर थे वहाँ पे हो गया फिर उसके बाद वहाँ पे शादी होने के बाद वो जो जब आते आते जब बुल्ले वापस आता ना साकरी में वो जो उसका माँ आनी, उसका जो जो लड़की है दोनों वहाँ से भाग गए फिर उसके बाद उसको पता चला ऐसे उसको पसंद हो गया आ, फिर हमारा पुलिस स्टेशन में आके उसने तकरार दिया के बाद हमने इशू को सीरियसली लिया बिकॉज ऐसा इशू सिटी में दो तीन वेला हुआ है तो हमारा एन डी आई छालीसगाड़ रोड जीवन बोर्ड से आ, उसकी टीम के साथ उसने आठ दिन आ, पूरा एफर्ट्स लिया उसको सी एनालिसिस आर किया आ, वहाँ पर जाके हमने सीजीज़ देखा बहुत सारे एफर्ट्स लेने के बाद हमने उसमें जो आ, जो मेन लोग हैं उसको हमने पाँच लोगों को अभी आठ लोग आगे किया हमने पांच लोगों को आप में ले लिया उसमें एक जो उसमें लड़की दिखाई गई वो माइनर गर्ल है तो उसको हमें नाम हम दलील नहीं कर सकते बट जो अदर लोग हैं जो उसका माँ जो बना है जो घर दिखाया वो गर्ल की मालक है उसका जो बाई है तो ये पूरा फेक सेटअप को और हमने चैलेंजगोर रोड पुलिस स्टेशन में हमने वस्त किया है एंड इसमें और दो तीन लोग हैं हम और अरेस्ट करने के हैं वो लोग जो हमें अरेस्ट कर देंगे इसके हमने एक बाइक जब किया है एंड उसमें जो कैश दिया हमने बीस हज़ार उसका कैश दिया है उसमें जो एक मेन एजेंट है वो अभी तक अरेस्ट नहीं हुआ है वो गया तो हो गया जो हमारा बहुत ही अच्छी रिकवरी हो जाएगा तो, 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 तो पूरी कार्रवाई के लिए मैंने शादीपुर और पुलिस स्टेशन स्पेशली हमारा पी एस एड साहब है मैंने उसने बहुत मेहनत किया है हमारा पी एस साहब भी बहुत मेहनत किया है हमारा डी स्टाफ को भी तो मैं तो बहुत तो बहुत तो अभिनंदन देता हूँ एंड ये पूरा कार्रवाई हमने एस पी सी मार्गदर्शन